जम्हाई क्यों आती है और जम्हाई आने पर मुंह क्यों खुल जाता है? जब हम परिश्रम करते हैं या आराम करते समय कुछ कारणवश शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है, तो ऑक्सीजन की इस कमी को पूरा करने के लिए शरीर जम्हाई लेता है। हम सामान्य तौर पर नाक द्वारा सांसें लेकर ऑक्सीजन की आपूर्ति शरीर में करते हैं, लेकिन जब ऑक्सीजन की मात्रा थोड़ी कम पड़ जाए, तो शरीर इस कमी को जम्हाई द्वारा दूर करती है। जम्हाई की प्रक्रिया में शरीर मुंह खोलकर सांस लेता है। चूंकि मुंह का आकार नाक के तुलना में अधिक होता है, अतः शरीर को जम्हाई द्वारा ऑक्सीजन आसानी से उपलब्ध हो जाता है।